नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। बीते 1.5 साल में जिस एक चीज़ ने हमें डराया है वो है सर्दी जुकाम। अगर सर्दी जुकाम खुद को हो जाए तो हम परेशान हो जाते हैं, वहीं अगर आसपास किसी को हो जाए तो हम डर जाते हैं। वहीं अब कोविड का तीसरा वेरिएंट भी दुनिया को डराने लगा है, तो हमने एक बार फिर से वही पुराने नुस्खे आजमाना शुरू कर दिया है, चाहे फिर वो गर्म पानी पीना हो, स्टीम लेना हो या फिर काढ़ा पीना। तो हमने सोचा कि क्यों ना आपको आज के सेगमेंट में बताया जाए कि आप किस तरह से अपने आप को सर्दी जुकाम से बचा सकते हैं। साथ ही साथ सर्दी जुकाम से जुड़ा एक घरेलू नुस्खा भी हम आपको आज के सेगमेंट में बताएंगे। अक्सर बदलता मौसम अपने साथ सर्दी जुकाम ले आता है। आप कितनी भी कोशिश करें लेकिन आप सर्दी जुकाम की चपेट में आ ही जाते हैं। बंद नाक, गले में खराश और खांसी, ये वो लक्षण हैं जिन्होंने कोविड-19 के दौरान सबसे ज्यादा डराया। असल में कोविड-19 संक्रमण और मौसमी संक्रमण दोनों में ही ये लक्षण समान रूप से नजर आते हैं। सर्दी जुकाम होने का एक बड़ा कारण होता है वीक इम्यूनिटी। अगर आपकी इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर है तो ज्यादा चांसेस होते हैं आपको सर्दी जुकाम होने की। इसके साथ ही कोई बहुत ठंडी चीज खा लेना, ठंडा गर्म हो जाना, वायरस व बैक्टीरिया से इन्फेक्शन, धुएं से एलर्जी, अत्यधिक प्रदूषित या मिट्टी वाली जगहों पर रहना। तो ये तो हमने आपको बताया कि किन कारणों से सर्दी जुकाम हो जाता है, लेकिन इसके कुछ लक्षण भी होते हैं, जैसे कि गले में खराश, नाक बहना, सिर दर्द, बदन दर्द, हल्का बुखार, नाक का बंद हो जाना, लगातार छींके आना, नाक बहने की समस्या होना। हमें जब सर्दी जुकाम होता है तो हम लापरवाह हो जाते हैं और हमारी इसी लापरवाही के चलते हमारी सर्दी बिगड़ जाती है और जो चीज़ कुछ दिनों में ठीक हो सकती थी वो हफ्तों लगा देती है। इसीलिए अगर आपको सर्दी जुकाम हो तो लापरवाह ना बने और तुरंत ये करें। ठंडा पानी ना पिए, हल्के गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करें। गंदे स्थानों पर जाने से बचें, क्योंकि जब आप बीमार होते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है और आप आसानी से वायरल की चपेट में आ सकते हैं। गरम कपड़ों का उपयोग करें, गरम सूप पिए, अदरक की चाय का प्रयोग करें। सर्दी जुकाम को ठीक करने में अदरक काफ़ी लाभदायक होता है। नमक का गरारा करना ना भूलें। तो ये कुछ घरेलू उपाय करने से आप जल्द ठीक हो सकते हैं। इसी के साथ कुछ घरेलू नुस्खे भी हैं जिन्हें करने से सर्दी जुकाम में आपको राहत मिलेगी। ये नुस्खे क्या है बता रहे हैं हकीम सुलेमान खान साहब। तो देखिए, जिन बच्चों को भी या बड़ों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, दमा, छींक है ये रहती है, उसमें उन लोगों में इम्यूनिटी की कमी होती है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, ज़रूरत से कम होती है। उसको बढ़ाए बगैर हम उनका इलाज नहीं कर सकते और यूनानी में इसका इलाज है, लेकिन 5-6 महीने भी इलाज करना पड़ सकता है। यूनानी में देखिए, लिसोड़ा आप लिख लीजिए, लिसोड़ा, उन्नाब, लिसोड़ा और उन्नाब, ऐसे 100-100 ग्राम ले लीजिए। और अलसी, लिसोड़ा, उन्नाब, अलसी, तीनों चीज़ों को 100-100 ग्राम लें, पाउडर बना लें। और इसमें 10 ग्राम पीपलें, जो आपके किचन में लंबी लंबी होती हैं, 1-2 इंच की पीपलें कहलाती हैं, इसमें ये भी मिक्स कर लें। और 1 चम्मच सुबह निहार मुँह, यानी खाली पेट गर्म पानी या चाय के साथ खिला दिया करिए ये पाउडर, और ज़्यादा है तो रात को भी खिला दें। और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उसको बाहर की चीज़ें, चिप्स, जो जितनी भी चीज़ें बाहर की मिलती हैं, बच्चे जिनको खाते हैं, उससे परहेज़ कराएं, उससे भी हमें बहुत नुकसान पहुंचता है। और खट्टी चीज़ें बिल्कुल नहीं खाएं, ठंडी और खट्टी चीज़ें अगर 5-6 महीने तक ना खाएं और ये नुस्खा इस्तेमाल करें तो बच्चे को फ़ायदा होना मुमकिन है। तो आपको करना बस ये है कि आपको लिसोड़ा, उनाब और अलसी लेनी है 100 ग्राम, इसका पाउडर बनाना है। उसके बाद 10 ग्राम इसमें पिपली मिलानी है और खाली पेट सुबह इसका सेवन करना है। अगर आपको सर्दी जुकाम ज़्यादा है तो आप शाम को भी इसका सेवन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि परहेज़ आपको करना होगा, अपने खान पान पर आपको ध्यान देना होगा, तभी आप सर्दी जुकाम से खुद को बचा सकते हैं, जल्द ठीक हो सकते हैं। तो आज सेहतमंद नुस्खे में इतना ही। खुश रहे, तंदुरुस्त रहें।